الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. تو کیسے ہیں آپ؟ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور الحمدللہ ہم بھی بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں، خوش باش ہیں، ہنستے بستے ہیں، آپ کے سامنے ہیں. تو اسی کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا کرتے ہیں جی آغاز. تو اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور ساتھ میں گھنٹی کے بٹن کو پریس کرنے کے بعد آل پہ ضرور کلک کیا کریں تاکہ ہماری جو ہر آنے والی ویڈیو ہوتی ہے اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے. جی تو فی الحال تو میں بنا رہی ہوں یہاں پہ، یہ ہیں جی پیارے پیارے سے بینگن اور ساتھ میں آلو. تو ہم لوگ یہاں پہ گاؤں میں آلو اور بینگن کا سالن جو ہے وہ کیسے بناتے ہیں وہ آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں گے. تو ابھی جلدی سے جو ہے بنانا سٹارٹ کرتی ہیں کیونکہ شام ہونے والی ہے اور شام کے کھانے میں آج میں نے یہ بنانا ہے. تو انشاءاللہ جلدی ہم تندوری جو ہوتا ہے کیا بھرتا جس کو ہم لوگ بولتے ہیں بینگن کا بنتا ہے وہ بھی بنائیں گے، لیکن فی الحال آج ہم یہ آلو اور بینگن کا سالن تیار کرتے ہیں. اور محمد سبحان کو میں نے ایک عدد ٹماٹر دے دیا، وہ اس کے ساتھ کھل رہا ہے. تو یہاں پہ جو ہے میں جلدی سے جو سبزی ہے اس کی کٹنگ کر لیتی ہوں، اور کچن میں میں ساری چیزیں جو ہے وہ لے آئی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو ہمارے جو گھر والے ہیں وہ بینگن کا سالن شوق سے نہیں کھاتے، لیکن انشاءاللہ آج وہ سبھی جو ہے کھائیں گے. ایسے ایسے کر کے ہم نا ان کو کاٹ لیتے ہیں. کوا بول رہے ہیں. تو یہاں پہ جو بینگن ہیں ان کو میں نے کٹ کر لی ہے، اور محمد سبحان جو ہے اس کی شرارتیں ختم نہیں ہو رہی تو یہ کالے ہو جاتے ہیں، اس لیے ابھی میں ان کو جو ہے یہاں پہ نا پانی ڈال دوں گی اس میں تاکہ یہ کالے نہ ہو، ان کا کلر جو ہے وہ جو ان کا ہے وہی رہے. سبحان کو آج بہت بڑا گفٹ ملا ہے، پیٹھا جسے وہ مسلسل کھیل رہا ہے اور ایسے اوپر پیار کر رہا ہے اسے پیٹھے سے. گر ہو گیا، ابھی چھوٹی چارپائی میں بٹھایا ہے تاکہ گرے بھی تو اس کو چوٹ نہ لگے. ویسے یہاں پہ چوٹ نہیں لگتی کیونکہ یہ جو جگہ ہے یہ ہے ریت والی، تو یہاں پہ بچے کو چوٹ نہیں لگتی. تو یہاں پہ جو ہے میں نے وہ کاٹ کے رکھ دی ہیں بینگن، اور ابھی کاٹ لیں گے آلو. ہماری جو شام کی منجی بسترے ہیں وہ بھی لگ چکے ہیں، اور یہاں پہ شام کے کھانے کی تیاری ہو رہی ہے. اور یہ جو شام کے منجی بسترے ہیں نا یہ گاؤں میں ایسے ہوتے ہیں، یہ ہم سے بھی ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے، جیسے ہمارے ہوتے ہیں ویسے نہیں ہے. بس یہاں پہ کھلا ماحول ہے، کوئی دیوار نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. تو یہاں پہ جو ہے میں شام کے کھانے کی جو تیاری. Thank you.
अच्छा जी, तो अभी माशाल्लाह से हमारे जो ये बैंगन है ये फ्राई हो चुके हैं, तो यहाँ पे हम इनको जो है ना निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा भरथा नहीं बनाना, तो यहाँ पर मैं आप सोच रहे होंगे कि पहली बार मेरे हाथ में खून है। तो यहाँ पर हमारी एक बहुत ही प्यारी सिस्टर हैं जो अमेरिका से हैं, तो उनके चैनल का नाम भी मैं आज आपको बता दूँ, आपने उनके चैनल पर ज़रूर जाना है, ए खान फैमिली व्लॉग, यानी कि डबल ए और खान फैमिली व्लॉग के नाम से उनका चैनल है। तो आपने उनके चैनल का विज़िट जो है वो ज़रूर करना है। अभी मैं उनके साथ बात कर रही थी, तो मेरी बहुत प्यारी सिस्टर हैं और समझ लें कि वो मेरी सगी बहनों की तरह हैं, बड़ी बहन है मेरी। तो आपने उनके चैनल का ज़रूर विज़िट करना है। तो फ़िलहाल जो है हमारे जो बैंगन है वो फ्राई हो चुके हैं, तो यहाँ पर मैं इनको उतार लेती हूँ क्योंकि ये ज़्यादा ही कुछ भरथा बन रहे हैं, तो उसके बाद फिर मिलते हैं। आज जो नहीं खाते ना वो भी खाएंगे, क्योंकि इसमें फ्राई किए हुए बैंगन कितनी अच्छी खुशबू आ रही है ना, बहुत ही ज़बरदस्त जी। तो माशाल्लाह से यहाँ पे अभी मैंने इसमें दोबारा डाल दिया घी, और यहाँ पे हम इसमें डाल देंगे प्याज, लेकिन यहाँ पे हमने जो है प्याज डालने हैं। बिस्मिल्लाह, अभी प्याज़ों को मच्छे से जो है फ्राई कर लेंगे। तो माशाल्लाह से सूरज जो है वो ग़ुरूब हो चुका है, बिल्कुल रात हो गई है, अंधेरा हो गया है। तो मेरी भी कोशिश है मैं जल्दी जल्दी से खाना बना लूँ और ये अच्छी सी रेसिपी आपके साथ शेयर कर लूँ, क्योंकि उसके बाद जो है वो रात हो जाएगी, तो रात अंधेरा हो जाता है, यहाँ पे लाइट का कोई इंतज़ाम नहीं है। तो उम्मीद है कि हम जल्दी जल्दी से जो है ये हांडी बना लेंगे। हमारे जो हैं वो यहाँ पे प्याज हमारे जो है वो फ्राई हो गए हैं, तो अभी हम इसमें डाल देंगे ये अदरक और लहसुन का पेस्ट। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, और इसको भी हम फ्राई कर लेंगे। अभी इसमें डाल देंगे ये टमाटर और साथ में ये हरी मिर्च। मसाले से हमारे प्याज और टमाटर जो हैं वो अच्छे से गल चुके हैं, तो अभी मैं इसमें मसाला ज़्यादा डालूंगी। तो मसालों में मेरे पास है ये कुटी हुई लाल मिर्च, साथ में नमक, और ये है जी हल्दी। यहाँ पे हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, मैंने इसमें सुरख मिर्च बजाय सब्ज मिर्च का ज़्यादा इस्तेमाल किया है, क्योंकि इससे सालन का टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। और हम इसको इतनी देर फ्राई करेंगे जब तक हमारी जो सुरख मिर्च हमने डाली है वो पक जाए, इसमें कच्चा पान ना हो। तो यहाँ पे माशाल्लाह से हमारा जो मसाला है उसकी भुनाई हो चुकी है, तो अभी मैं इसमें डाल दूँगी ये आलू। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अच्छा जी। तो अभी हमारे पास जो है रात होगी, बिल्कुल अंधेरा हो गया, और इस साइड से धुआं ना जो मेरी आंखों में आ रहा है, कुछ नज़र नहीं आ रहा, बस हमारे पास लाइट नहीं थी, थोड़ी बहुत लाइट जो है वो हमने जला के हमने कहा हमारी जो रेसिपी है उसको कंप्लीट करते हैं। माशाल्लाह से हमारे जो आलू हैं वो भी गल चुके हैं, तो यहाँ पे माशाल्लाह थोड़ा थोड़ा हमने इसमें ना शोरबा टाइप बनाया, और अभी हम इसमें डाल देंगे ये बैंगन जिनको मैंने फ्राई करके रखा था। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, तो ये वाले जो बैंगन है ना इन्होंने इसमें बिल्कुल ऐसे महसूस भी नहीं होना कि हैं या नहीं। अभी इनको अच्छे से इसमें ना मिक्स कर लेंगे। फजर के बाबा जो है वो बैंगन का सालन नहीं खाते, तो आज ज़रूर खाएंगे इंशाल्लाह। थोड़ा सा बैंगन जो है इनको इसके साथ जो है फ्राई कर लेते हैं, ताकि जो हमारा बैंगन है उसमें भी अच्छे से जज़ब हो जाए मसाला। अभी जो है बिल्कुल अंधेरा हो गया है, यहाँ पे हम बोलते हैं इसको बिंडा, उसकी आवाज़ बार बार आ रही है, ऐसे वो बोलते रहते हैं। तो माशाल्लाह से हमारे जो सालन है वो भी तैयार हो चुका है, यहाँ पर बैंगन और आलू का। तो अभी हम इसको उतार लेते हैं नीचे, और एंड में हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जो है गरम मसाला खुशबू के लिए। तो यहाँ पे आज डिश आउट को मैं करके नहीं दिखा सकती हूँ, क्योंकि बिल्कुल रात हो गई, अंधेरा हो गया, लेकिन यहाँ पे बना पड़ा जो है वो आप चेक कर सकते हैं। माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त हमारा जो खाना है वो तैयार हो चुका है।
तो उम्मीद है कि आपको मेरी जो आज की ये आलू और बैंगन की रेसिपी है वो पसंद आएगी, तो आपने भी ज़रूर ट्राई करनी है। बहुत ही अच्छे बने हैं, क्योंकि जो है इनको मैंने फ्राई किया है ना, जिसकी वजह से ये बहुत ही मज़े के बने। तो आज की वीडियो हमारी जो बस यहीं तक थी, तो इंशाल्लाह भी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए दुआ में याद रखें और अपना ढेर सारा ख्याल रखें जी। जाते हुए फिर से, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल के बटन को प्रेस करें और ऑल पे ज़रूर क्लिक करें। अल्लाह हाफिज़।